आज की इस वीडियो में मैं आपको टेक्स्ट रिकॉर्डर जिससे हम जो है रिकॉर्डिंग करते हैं अपने फ़ोन की स्क्रीन वगैरह, तो उसका जो है आपको जो इंटरनल की सेटिंग है वो आपको इस वीडियो में बताएंगे। मतलब इंटरनल ऑडियो की सेटिंग बेसिकली। तो वीडियो को आप पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए यहाँ पर जैसे आप टेक्स्ट रिकॉर्डर में आएंगे, यहाँ पर सेटिंग वाले ऑप्शन में आपको चले जाना है और यहाँ पर एक नंबर पर ही ऑप्शन है ऑडियो सेटिंग्स की। तो इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शन है जैसे म्यूट, कोई भी रिकॉर्ड वीडियो मतलब वॉइस नहीं आएगी। माइक्रोफोन में वो क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो चल रहा है वो भी रिकॉर्ड होगा और आउटसाइड मतलब बाहर की जो आवाज़ है वो भी यहाँ पर हो जाएगी, ठीक है, माइक्रोफोन के। यहाँ पर अगर आप इंटरनल सेलेक्ट करते हैं, बेसिकली अभी ये होगा नहीं क्योंकि हमारी जो है इसी से स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है, इस वजह से यहाँ पर जो है नहीं होगा। बाकी अगर आप इंटरनल करोगे तो होगा ये कि आपकी जो फ़ोन की मतलब फ़ोन में जो आवाज़ आएगी बस वही रिकॉर्ड होगी, आपके बाहर की आवाज़ इसमें रिकॉर्ड नहीं होगी। इसका यूज़ ज़्यादातर गेमिंग के लिए किया जाता है, जिसमें गेमिंग की जो आवाज़ है रिकॉर्ड करने के लिए, मतलब गेमिंग का जो साउंड है बस वही रिकॉर्ड होता है। बाहर का जो भी आवाज़ है वो कोई भी इसमें रिकॉर्ड नहीं होता। और लास्ट नंबर पर इंटरनल और माइक्रोफ़ोन दोनों का ऑप्शन है, ठीक है। इससे अगर आप करते हैं तो इससे क्या होगा कि आपका इंटरनल भी होगा और माइक्रोफ़ोन भी होगा। मतलब आपके अंदर जो मतलब गेम के अंदर आवाज़ आ रही है वो भी हो जाएगी और बाहर की भी हो जाएगी। बेसिकली माइक्रोफ़ोन वाला जो सेकंड नंबर और लास्ट नंबर वाला है वो लगभग सेम टू सेम है, ठीक है। आप इंटरनल और माइक्रोफ़ोन करोगे तो सेम उसमें भी वही ऑप्शन आपको आएगा। बाकी इंटरनल का ऑडियो का यहाँ पर अलग है सिर्फ। अगर आप सिर्फ यहाँ से इंटरनल ऑडियो सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, तो आपका बाहर का आवाज़ नहीं आएगा, ठीक है। अब जैसे हम यहाँ पर बोल रहे हैं तो ये आवाज़ इसमें रिकॉर्ड नहीं होगी। बस यहाँ पर अगर आपकी कोई गेम चल रही है, गेम में कोई म्यूज़िक वगैरह है तो बस कमेंट्री है, ठीक है, तो बस वही आएगा रिकॉर्डिंग में, ठीक है, आपकी आवाज़ नहीं आएगी उसमें। तो आप अगर अपनी खुद की आवाज़ भी ऐड करना चाहते हैं, कमेंट्री भी ऐड करना चाहते हैं, गेम का म्यूज़िक भी चाहिए, तो आप ये लास्ट वाला यूज़ कर सकते हैं या फिर सेकंड वाले पर भी रख सकते हैं, ठीक है। दोनों में से कोई भी चल जाएगा, सेकंड या फिर लास्ट वाला। बाकी अगर आपको सिर्फ गेम की आवाज़ चाहिए, एप्लीकेशन की आवाज़ चाहिए, बाहर की आवाज़ नहीं चाहिए, तो उस केस में आप जो है सेकंड नंबर जो है मतलब इंटरनल ऑडियो सेलेक्ट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर वॉल्यूम की एक ऑप्शन है, आप वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं, इससे वॉल्यूम कम ज़्यादा आपका हो जाएगा। उससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये ज़्यादातर नॉर्मल 100 पर रहने से ही आपकी जो है वॉल्यूम सही आएगी। अगर आप इसे 200 या फिर इसे इंक्रीज़ कर दोगे यहाँ से, ठीक है, तो ये आपकी साउंड फट सकती है या फिर कुछ साउंड मतलब ब्लरी साउंड आवाज़ आ सकता है, थोड़ा अलग साउंड आ सकता है। तो आप इसे माइक्रोफ़ोन या फिर इंटरनल ऑडियो पर ही रखिएगा।